और अब एनएसई के बारे में बातचीत करते हैं। विक्रम लिमाए अब जल्द ही एनएसई के सीईओ का पदभार भी संभालेंगे। विक्रम लिमाए ऐसे पहले प्रमुख होंगे जो कि फाउंडिंग टीम के सदस्य नहीं रहे हैं। विक्रम लिमाए से खास बातचीत की जी बिजनेस ने, खासतौर पर जानने की कोशिश की कि अब उनके आगे जो प्रायोरिटीज हैं वो कैसे लिस्ट आउट कर रहे हैं। एक्सक्लूसिव बातचीत की मनोज धारा ने। यहाँ पे लेकर आपकी कितनी फॉर्मेलिटीज पूरी हो गई एंड व्हेन कैन वी सी यू ऑन दिस रोल ऑफ एनएसई, इफ यू कैन जस्ट हाईलाइट दैट। सो इट इज स्टिल द फॉर्मेलिटीज आर स्टिल इन प्रोग्रेस। दे हैव टू गेट अप्रूवल ऑफ सेबी एंड ऑफ शेयर होल्डर्स एंड देन आफ्टर दैट देर विल बी अ डिस्कशन सराउंडिंग यू नो व्हेन आई विल कम ऑन बोर्ड। सो वी हैव टू वेट फॉर सेबी एंड शेयर होल्डर अप्रूवल। श्योर सर, यू हैव बीन एक्टिवली इन्वॉल्व्ड विद द फाइनेंशियल मार्केट from last 25 years of, you have been with Credit Suisse before taking charge of IDFC. Or NSE ka jo ye lead role as a CEO and managing director, what will be on your priority list, if you can just highlight that? So I think two or three things are important to focus on immediately. One is any regulatory issues that have been raised need to get sorted out. So that, I'm sure there are people who are already working on it, but it will be important to put those behind us at NSE. Second is, as you know, obviously there is an IPO that has been planned. So that has to get done relatively short order. So that would certainly be an immediate priority. And then the third would obviously be focusing on growth and market development. So those would be the three areas of. आपने IPO के बारे में भी बात किया एंड BSE का जो अभी robust listing हुई थी उसके उसके बाद में कितना ज़्यादा pressure built up हो रहा है, if you can just highlight that। और यहाँ से लेकर NSE का जो ये IPO का जो सफर है, कितनी प्लानिंग की जरूरत है, इफ यू कैन जस्ट हाईलाइट दैट एज वेल सर। अगेन दिस इज समथिंग दैट आई विल गेट मोर फेमिलियर विद बिकॉज द अनाउंसमेंट हैज ओनली बीन डन यस्टरडे। सो आई विल हैव टू अंडरस्टैंड वेयर थिंग्स स्टैंड इन टर्म्स ऑफ द आईपीओ प्रोसेस एक्सेट्रा। आई थिंक इट्स अ गुड थिंग दैट बीएसई हैज लिस्टेड एंड ट्रेडेड वेल। आई थिंक एनएसई इज, एज आई सेड, अ वेरी हाई क्वालिटी इंस्टीट्यूशन एंड मार्केट्स आर जनरली वेरी रिसेप्टिव टू high quality companies coming to market, whether it's for IPOs or QIP. So I certainly expect NSE's IPO to be very well received. Sure, I mean optimism to bana hua hai IPO ko lekar bhi, but yahan pe you are a market leader aur yahan se lekar revenue generation ke upar kitna concentration rahega to add products from here on, aur kitne saving instruments aapko lagta hai ki that will do well going forward as well? So as I said, you know, the part of the growth strategy has to be not only maintaining and growing market share in areas that NSE is already involved in and has a strong market share, but there are many areas where its market share may not be as strong. There will be new products that will get developed as markets develop. For instance, the bond market is still relatively underdeveloped. As the bond markets develop, there will be various hedging products and other products that need to be developed alongside the bond market. There could be opportunities in terms of international collaboration that could be explored. There are areas where NSE doesn't necessarily have a large enough market share. Those areas could be grown. So, you know, I'll have to look at what the different areas of opportunity are and then develop an appropriate strategy. चलिए, तो आप एक्सक्लूसिव बातचीत सुन रहे थे सून टू बिकम एनएसई सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर विक्रम लिमाए के साथ। और अब आपको एक और खास खबर बताते हैं। ईपीएफओ यानी कि एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन जल्द ही अब बाजार में निवेश बढ़ाएगा। जी बिजनेस से एक्सक्लूसिव बातचीत में लेबर मिनिस्टर बंडारू दत्तात्रेय ने कहा कि ईपीएफओ बाजार में निवेश 10% से बढ़ाकर 15% करेगा। आते हैं और तमाम मुद्दों पर हम इनसे बात करेंगे। सर, सबसे पहला ईपीएफओ के निवेश को लेकर है, आप निवेश की सीमा को बढ़ाना चाहते हैं, क्या सीमा तक आप पहुंचना चाहते हैं और क्यों आपको लगता है कि ये बेहतर कदम साबित होगा? अरे, हमारा जो एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन में फाइनेंस मिनिस्टर ने हमको बताया था कि आप लोग जो है ये एक्सचेंज ट्रेड फंड्स में 15% तक जा सकते हैं, ऐसा उनका बजट की घोषणा में था। तो इसीलिए हम लोगों ने पहले 5% हमने इन्वेस्टमेंट किया और इसके बाद में 10% जो है उसको बढ़ाया, उससे करीब करीब 17,000 करोड़ रुपया जो है इन्वेस्टमेंट हुआ है। अच्छा, और बाकी अभी 5% जो है अभी हमारे को बाकी है करने का, तो उसको अभी देखकर
अभी जो हमारे को मार्केट जो है अच्छे इनक्रीजिंग मिल रहे हैं और जो है रिटर्न से भी 8.6% 8.7% तक जा रहे हैं। कभी कभी कम होते रहता है और ज़्यादा होता है, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में उसका फ़ायदा ही दिख रहा है। तो इसलिए आपको अगर 10-15% अगर बढ़ाना है तो मैं सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ का मीटिंग बुलाऊँगा, बुला के जो है उसमें जो है चर्चा करेंगे, चर्चा करके हमारे स्टेक होल्डर्स जो बोलेंगे उसके ऊपर हमारा मंत्रालय जो है उसको बढ़ाने का 10-15% बढ़ाने का विचार करेगा। ये मीटिंग कब है सर? क्योंकि जिस तरीके से मार्केट रिस्पॉन्ड कर, मार्केट जिस तरीके से दिख रहा है काफ़ी उसमें भी बेहतर या सुधार देखने को मिल रहा है, क्या आप कहना कब करेंगे? अभी आप मीटिंग कब करने का विचार कर रहे हैं और मार्केट को देखते हैं आपको क्या लगता है कि ये कदम कितना फ़ायदेमंद साबित होगा? अभी हमने जो है मार्केट को देखते हुए जो है अभी इसको एनकरेजिंग है तो इसलिए हम लोग विचार कर सकते हैं कि 10-15% तक। लेकिन अभी हमने जो है जो PSUs है, जो PSUs में 3,000 करोड़ रुपये अभी इन्वेस्टमेंट किया है। अच्छा, 3,000 करोड़ रुपये इन्वेस्टमेंट किया है बड़ा करोड़, तो इसीलिए उससे जो है PSUs की हेल्दी ट्रेंड बनेगा। तो ऐसे जो है हम कुछ विचार करके पहले जो है 15% का कैप जो है उसको क्या करना, कहाँ तक करना, CBT में तय करेंगे।